Sir will he will start. Then we will put some questions. First of all, I would like to thank all of you for sparing your precious time early morning. It's a great privilege for us to run this hospital in this beautiful town of Jammu. It's the third year we are finishing, and all this happened because of all your support and blessings. Our desire is to expand the services, increase the number of patients who are getting benefited, and get into more and more areas of tertiary care, complex procedures, so that a lot more people of this region can be benefited. Once again, I'm extremely grateful to all of you for your presence here. Thank you. सर अभी आपने पेंशन की बात की तो क्या पेंशन प्लान क्या है अंकुर का रोटेशन ऑन करो हमारा इनिशियल प्लान है कि यहां आउट पेशेंट में वी शुड गेट एटलीस्ट 1000 पेशेंट्स पर डे दैट इज व्हाट वी हैव ऑल द इंफ्रास्ट्रक्चर वी वांट यूटिलाइज अभी हमारा सर क्या फैसिलिटी है उसको मैक्सिमम यूटिलाइज करना ये हमारा इच्छा है एक प्लान था आपका जम्मू में वैष्णो देवी धाम के आसपास भी आपका एक्सपेंशन प्लान वहाँ भी था कि वहाँ भी आप फैसिलिटी स्टार्ट करेंगे उसका क्या हुआ देखिए यस यस द प्लान इज वी हैड अर्लियर वन प्लान समहाउ दैट वी कुड वर्क इट आउट एंड वी आर लुकिंग एट अल्टरनेटिव लोकेशन एंड वी आर सीरियस अबाउट बिल्डिंग ए डे केयर सेंटर इन Shetty Sahib, you have your own university, the Master Vaishno Devi Shrine Board has owned its own university. Any proposal for that this institution is going to get up a new medical college here? I would be able to talk about the medical college, but the nursing college, which is run by the Shrine Board University, is one of the best nursing colleges of the country. The students who they are training are outstanding. So I was telling my colleagues that the brightest girls and boys who are graduating this year, we would like to interview them for a position, senior intensive care nurses position in our hospital in Grand Cayman. Yeah, we are very keen to recruit some of the girls and boys from here to our hospital because these girls are outstanding. The way they have been trained during their the college days, when they are completing their training program, they are working in the critical care unit and they have a hands-on experience. And these girls will become very good nurses. Any proposal to open the same hospital in Srinagar in Ladakh? I wouldn't be able to answer that question. Sir, an organ transplant issue was going on. That organ transplant, you have applied for. Yes. Yes. अभी तक हमें लाइसेंस नहीं मिला है. स्टेट से एक लाइसेंस मिलता है. उनकी कमेटी बन गई है. उस एक्चुअली इनके पास कुछ भी मटेरियल रिलेटेड नहीं था. सो वो सारा मटेरियल चंडीगढ़, दिल्ली से लाके. I think now we have been just waiting over of the elections and things will be in place. जैसे elections खत्म होंगे वो सब कुछ उन्होंने तैयारी कर ली है. उसके बाद ही हमें लाइसेंस मिल जाएगा. NH हमारा हॉस्पिटल ग्रुप में, we have very large experience in organ transplant. We were the one of the first hospitals to do heart transplant many years ago. अभी कर्नाटका में हम one of the largest number of heart transplant, then liver transplant, kidney transplant, ये सब कर रहे हैं. वो दिल्ली में हमारा लिवर ट्रांसप्लांट प्रोग्राम शुरू हो गया. सो कलकत्ता में हमारा ट्रांसप्लांट प्रोग्राम है. कलकत्ता हमारा हॉस्पिटल वन ऑफ द लार्जेस्ट नंबर ऑफ किडनी ट्रांसप्लांट कर रहे हैं. वी हैव वन ऑफ द लार्जेस्ट एक्सपीरियंस इन बोन मैरो ट्रांसप्लांट. सो वी हैव वेरी लार्ज नंबर ऑफ एक्सपर्ट्स हु कैन कम एंड हेल्प सेटिंग अप ए वेरी वेरी एडवांस्ड ऑर्गन ट्रांसप्लांट सिस्टम. वी आर वेटिंग फॉर द क्लियरेंस फ्रॉम द गवर्नमेंट. एज सून एज इट कम्स तीन साल हो गए आपको हॉस्पिटल खोले हुए. आप सेटिस्फाइड हो कि जो आप एक टारगेट लेकर चले थे जम्मू में, जैसा आपने सोचा होगा कि हम जहाँ पर एक हॉस्पिटल खोल रहे हैं
तीन साल में जो आपकी अचीवमेंट है या कोई आपको कुछ कंप्लेंट भी आई होगी, आप कितना सेटिस्फाइड हो अभी तक तीन साल में? अगर आप देखिए तीन साल के अंदर एक अस्पताल, पहला अस्पताल पूरी स्टेट में जो एनएबीएच एक्रेडिटेड हो पाया है, श्री के पहला अस्पताल पूरी स्टेट में जिसमें ईसीएचएस एम्पैनलमेंट हुआ, पहला अस्पताल। तो इमेजिन कीजिए इतने साल यहाँ पे इतने सारे हो गए, लेकिन इन्हें कोई अस्पताल इन दो चीज़ों में एक्रेडिटेड नहीं था। सो उस तरीके से अगर आप देखा जाए तो ये हॉस्पिटल की जो तीन साल की प्रोग्रेस है बहुत ही सेटिस्फैक्ट्री थी। यहाँ पे सबसे एडवांस्ड मशीनरी है, आपको बताया लीनियर एक्सेलरेटर, पेट सीटी पूरे जम्मू रीजन में एक ही है, दूसरा आपको मालूम है स्किम्स में है। सो ओवरऑल जो प्रोग्रेस अस्पताल ने तीन साल में की है बहुत ही अच्छी, और ये बहुत ही ज़्यादा हमारे लिए सेटिस्फाइंग रहा है तीन साल में। अभी अमेरिकन ऑन्कोलॉजी सेंटर भी जहाँ पर खुल रहा है जम्मू में, तो ये कितना चैलेंजिंग है आपके लिए? मेरे ख्याल से अभी आज सुबह ही मैं सर के साथ बात कर रहा था, आपने जो क्वेश्चन पूछा उसी का आंसर यही है। अगर हमको देख के नारायणा ने जो यहाँ पे हॉस्पिटल में जो सक्सेस प्राप्त की उसको देख के अगर और अस्पताल स्टेट में आना चाहें, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है, और ये चैलेंज नहीं है। मैं तो कहता हूँ जितने ज़्यादा लोग आएंगे, जितने हॉस्पिटल आएंगे, इट इज़ मोर बेटर फॉर दी हेल्थ केयर सर्विसेज। सो इट इज़ नॉट अ चैलेंज, आई थिंक इट्स अ वंडरफुल थिंग टू हैपन। अगर स्टेट के अंदर अमेरिकन ऑन्कोलॉजी और एक मैंने सुना है अमनदीप हॉस्पिटल भी जलंधर से कर रहा है, आई थिंक इट्स अ वेरी गुड थिंग टू हैपन। एंड इट इज इट्स एक्चुअली It gives us a lot of pride that because of our own hard work for last 3 years, we have made it possible for others to look at the state and establish centers here. Sir, one question is that the hospital is a little far from Jammu City, the highway is a little far from Jammu City. So, do you have free buses or anything to start with any proposal? Like Batra started, Batra was not very far, but they started the free bus service for the patients. We have started the state bus service. वो डायरेक्ट चलती है हमारे वैष्णो देवी धाम से, वो आती है फिर 12 बजे चली जाती है, फिर वो 3 बजे आती है, फिर 5 बजे चली जाती है। तो हमने इसी साथ रखा कि पेशेंट आए दिखाए 2-3 घंटे में चला जाए। उसी तरह से अभी रियासी से भी एक आती है, एक उधमपुर से भी आती है। हाँ, अस्पताल की बसें वो अभी हमने डेडिकेटेड नहीं लगाई हैं, जैसे जैसे बढ़ता जाएगा क्लाइंटेल वी विल डेफिनेटली थिंक ऑन दैट। Thank you, sir. This position, Syria intensive care nurses position in our hospital in Grand Cayman. Yeah, we are very keen to recruit some of the girls and boys from here to our hospital. Because these girls are outstanding, the way they have been trained. During their the college days, when they are completing their training program, they are working in the critical care unit and they have a hands-on experience. And these girls will become very good nurses. Any proposal to open the same hospital in Srinagar in Ladakh? Yes. अभी तक हमें license नहीं मिला है, state से एक license मिलता है। उनकी committee बन गई है, actually इनके पास कुछ भी material related नहीं था। तो सारा मटेरियल चंडीगढ़ दिल्ली से लाके उसके बाद ही हमें लाइसेंस मिल जाए। एनएच हमारा हॉस्पिटल ग्रुप में वी हैव वेरी लार्ज एक्सपीरियंस इन ऑर्गन ट्रांसप्लांट। वी वर द वन ऑफ द फर्स्ट हॉस्पिटल्स टू डू हार्ट ट्रांसप्लांट मेनी इयर्स अगो। अभी कर्नाटका में हम वन ऑफ द लार्जेस्ट नंबर ऑफ हार्ट ट्रांसप्लांट, लिवर ट्रांसप्लांट, किडनी ट्रांसप्लांट ये सब कर रहे हैं। वो दिल्ली में हमारा लिवर ट्रांसप्लांट प्रोग्राम शुरू हो गया। सो कलकत्ता में हमारा ट्रांसप्लांट प्रोग्राम है, कलकत्ता हमारा हॉस्पिटल वन ऑफ द लार्जेस्ट नंबर ऑफ किडनी ट्रांसप्लांट कर रहे हैं। वी हैव वन ऑफ द लार्जेस्ट एक्सपीरियंस इन बोन मैरो ट्रांसप्लांट। सो वी हैव वेरी लार्ज नंबर ऑफ एक्सपर्ट्स हु कैन कम एंड हेल्प सेटिंग अप ए वेरी वेरी एडवांस्ड ऑर्गन ट्रांसप्लांट सिस्टम। वी आर वेटिंग फॉर द क्लियरेंस फ्रॉम द गवर्नमेंट, एज सून एज इट कम्स वी आर रेडी टू गो। अस्पताल पहला अस्पताल पूरी स्टेट में जो एनएबीएच एक्रेडिटेड हो पाया, शिरी के पहला अस्पताल पूरी स्टेट में जिसमें ईसीएचएस एम्पैनलमेंट हुआ, पहला अस्पताल। तो इमेजिन कीजिए इतने साल यहाँ पे इतने सारे हो गए, लेकिन इन्हें कोई अस्पताल इन दो चीज़ों में एक्रेडिटेड नहीं था। सो उस तरीके से अगर आप देखा जाए तो ये हॉस्पिटल की जो तीन साल की प्रोग्रेस है बहुत ही सेटिस्फैक्ट्री थी।
यहाँ पे सबसे एडवांस्ड मशीनरी है, आपको पता है जी, एक्सपेरिमेंटल पेट सीटी पूरे जम्मू रीजन में एक ही है, दूसरा आपको मालूम है स्किम्स में है। सो ओवरऑल जो प्रोग्रेस इस अस्पताल ने 3 साल में की है बहुत ही अच्छी और ये बहुत ही ज़्यादा हमारे लिए सेटिस्फाइंग रहा है 3 साल में। अभी अमेरिकन एंकोलॉजी सेंटर यहाँ पर आज सुबह मैं सर के साथ बात कर रहा था, आपने जो क्वेश्चन पूछा उसी का आंसर यही है। अगर हमको देख के नारायणा ने जो यहाँ पे हॉस्पिटल में जो सक्सेस प्राप्त की उसको देख के अगर और अस्पताल स्टेट में आना चाहें ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है और ये चैलेंज नहीं है। मैं तो कहता हूँ जितने ज़्यादा लोग आएंगे, जितने हॉस्पिटल आएंगे, इट इज़ मोर बेटर फॉर दी हेल्थ केयर सर्विसेज। सो इट इज़ नॉट अ चैलेंज, आई थिंक इट्स अ वंडरफुल थिंग टू हैपन। अगर स्टेट के अंदर अमेरिकन ऑन्कोलॉजी और एक मैंने सुना है अमनदीप हॉस्पिटल भी जिस अंदर से कर रहा है, आई थिंक इट्स अ वेरी गुड थिंग टू हैपन। इट इज अ इट्स एक्चुअली It gives us a lot of pride that because of our own hard work for last 3 years, we have made it possible for others to look at the state and establish centers here. Sir, one question आपसे है कि जैसे hospital ये वो direct चलती है हमारे वैष्णो देवी धाम से, वो आती है फिर 12 बजे चली जाती है, फिर वो 3 बजे आती है, फिर 5 बजे चली जाती है। तो हमने किसी साल रखा कि patient आए दिखाए 2-3 घंटे में चला जाए, उसी तरह से अभी रियासी से भी एक आती है, एक उधमपुर से भी आती है। हाँ, अस्पताल की बसें जो अभी हमने डेडिकेटेड नहीं लगाई हैं, जैसे जैसे बढ़ता जाएगा क्लाइंटेल वी विल डेफिनेटली थिंक ऑन दैट। थैंक्स।